हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो फ्रेंड्स, आज जो है 3 तारीख को नया नोटिस जारी कर दिया है स्टाफ सिलेक्शन कमीशन बोर्ड हमीरपुर ने। ठीक है, तो आप देख सकते हो रिगार्डिंग टाइपिंग जो आगे फिर से आगे जो है पोस्टपोन कर दी हुई है। तो आगे देखते हैं कहाँ से कहाँ तक करी हुई है। ठीक है, तो आप देख सकते हो नोटिफिकेशन सेक्शन में जैसे आप जाओगे लेटेस्ट नोटिफिकेशन में आपके, ठीक है, तो यहाँ पे देखिए नोटिस फॉर इंफॉर्मेशन ऑफ कैंडिडेट रिगार्डिंग द पोस्टपोन ऑफ टाइपिंग स्किल टेस्ट फॉर द पोस्ट ऑफ जूनियर ऑफिस असिस्टेंट पोस्ट कोड 817। ठीक है, जैसे ही आप क्लिक करोगे वैसे आप पहुँच जाओगे। देखिए क्या लिखा है। देखिए कल 3 तारीख को नोटिस आया हुआ है। देखिए इसमें मेंशन किया कि इन द कॉन्सिक्वेंट ऑफ द नोटिस ऑफ इवन डेटेड 26/8/2021 इट इज़ फॉर इंफॉर्मेशन फॉर ऑल द कंसर्न दैट द consequent upon the stay order passed by Honorable High Court in the CWP number 3894 of 2021। ठीक है, तो ये सारे CWP मेंशन किए हैं। नीचे लिखा था टाइपिंग स्किल टेस्ट फॉर द पोस्ट ऑफ जूनियर ऑफिस असिस्टेंट IT पोस्ट कोड 817 टू बी कंडक्टेड अप टू 5/9/2021। यानी कि बता रहे हैं कि 5/9/2021 तक जो है इन्होंने स्टे लगाई थी। आगे लिखा है वर्क पोस्टपोन टिल फर्दर ऑर्डर, उसको जो आगे फिर से पोस्टपोन कर दिया है। जो नेक्स्ट ऑर्डर आएंगे उस तक आगे फिर से पोस्टपोन कर दिया। नाउ द ऑनरेबल हाई कोर्ट ऑफ द हिमाचल प्रदेश हैज़ फिक्स डेट फॉर हियरिंग 6/9/2021। ठीक है, तो उन्होंने मेंशन किया कि हाई कोर्ट ने जो है इसके लिए हियरिंग जो है 6/9/21 को रखी है। ठीक है, तो इसको जो आगे इन्होंने फर्दर कंटिन्यू कर दिया। देयर फॉर द टाइपिंग टेस्ट फॉर द पोस्ट ऑफ जूनियर ऑफिस असिस्टेंट पोस्ट कोड 817 फ्रॉम 6/9 टू 8/9 आर आल्सो पोस्टपोन टिल फर्दर ऑर्डर। ठीक है, तो 6, 7 और 8 तारीख की जो है टाइपिंग शेड्यूल है इसको फिर से पोस्टपोन कर दिया। ठीक है, देखिए 5 तक तो पहले ही था, तब 6 से लेके 8 तक इनको भी है पोस्टपोन कर दिया है। बहुत से बच्चे पूछ रहे थे कि सर हम जिनकी 6 को है जिनकी 7 को है हम क्या करें। तो देखिए आ गया नोटिस, तो 8 तारीख तक जो पोस्टपोन कर दी है। अब आगे देखते हैं आगे क्या ऑर्डर आते हैं उसके रिगार्डिंग। तो चैनल के साथ बने रहना, सब्सक्राइब करना ज़रूर। देखिए आपके एक सब्सक्राइब से मोटिवेशन मिलती है और मेरा ये नया चैनल है तो अभी सब्सक्राइब सब्सक्रिप्शन और आपके लाइक्स कमेंट्स की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। ठीक है, बाकी हाई कोर्ट की साइट में देख लेते हैं कोई अपडेट आया है कि नहीं। कल तो इन्होंने वैसे कोई ऑर्डर नहीं डाला था उसके रिगार्डिंग। देखिए स्टेटस अभी पेंडिंग आ रहा है। ठीक है, और जो नेक्स्ट डेट ऑफ हियरिंग है वो 6/9 को बता रहा है। ऑर्डर एंड जजमेंट देखते हैं कोई आया है 27 को और 2/9/21 को। तो वही है जो पहले था जो मैंने आपको बताया था। अभी कोई लेटेस्ट 3 तारीख को कोई ऑर्डर नहीं आया है। तो अभी 6 तारीख को देखते हैं कि अगर नेक्स्ट ऑर्डर क्या आते हैं। ठीक है, तो पेशेंस रखने हैं, पैनिक नहीं करना। बाकी मैंने आपको बताया था इसके रिगार्डिंग, मैंने एक वीडियो बनाई थी कि ये ऑर्डर है इसके किसके रिगार्डिंग है। इसमें जो है क्या हुआ है कि कुछ नहीं है, जो एडवोकेट जनरल है इन्होंने टाइम मांगा था, उसके रिगार्डिंग उन्होंने जवाब सुना हुआ है। जवाब सुनने के लिए तो उसके रिगार्डिंग ये इन्होंने जो है एक्चुअली क्या हुआ था, कोर्ट की जजमेंट आई हुई है CWP नंबर 2246। ठीक है, 2019। तो उसमें जो कोर्ट ने जजमेंट दी थी उन्होंने ये कहा कि जो ये जजमेंट है ये उसके ऊपर एक तरह का हमला है। ठीक है, एक्चुअली क्या होता है कि जब कोई हाई कोर्ट में कोई जजमेंट आ जाती है और फिर उसके अगेंस्ट कोई फैसला आ जाए, ठीक है, तो फिर उसको ही मान्यता दी जाती है, जजमेंट जो ऑलरेडी एक जजमेंट हो। ठीक है, तो जो एडवोकेट सेक्रेटरी जो गवर्नमेंट वकील उन्होंने कहा है कि जो कोर्ट ने जजमेंट दी थी वो उसके ऊपर जो हमला है जो 2246 जो है CWP में नंबर में दी थी। ठीक है, और साथ में क्या किया इन्होंने, और एक ओरल रिक्वेस्ट करी थी कि जो रिस्पॉन्डर नंबर 2 इसको 1 की तरह ट्रीट किया जाएगा और 1 को 2 की तरह दिया जाएगा। और साथ में देखिए हर्ड इन पार्ट लिस्ट फॉर कंटिन्यूशन। देखिए केस जो है कंटिन्यूशन में चल रहा है। ठीक है, रोज़ पार्ट्स में सुना जा रहा है क्योंकि काफ़ी पेचीदा मामला है, एक दिन में नहीं हो सकती, पॉसिबल ही नहीं हो पाता कि एक दिन में सारी हेयरिंग सुन ली जाए। ठीक है, क्योंकि बहुत सारे केसेस होते हैं, मैं कोर्ट का एम्प्लॉयज़ हूँ, मुझे पता है
ये पॉसिबल नहीं हो पाता कि एक दिन में आप सारी बहस सुन सको, ठीक है। क्योंकि वहाँ पे एक दिन में आपके पास 150 फाइलें लगी होती हैं, 100 फाइलें, तो मुश्किल हो जाता है, ठीक है, सुनना भी। तो पार्ट में सुनना पड़ता है उसको थोड़ा थोड़ा करके। आज थोड़ा सुन लिया, थोड़ा कल सुन लिया। और ऐसे मामलों में हाई कोर्ट थोड़ा अच्छे से सुन के ही फैसला देगा। ऐसे फैसला एकदम से नहीं दे देगा कि हाँ आज ही सुना एक दिन में ही हो जाएगा। कुछ बच्चे कह थे कि सर कोर्ट डिले कर रहा है, ये कर रहा है। देखिए कोर्ट डिले नहीं कर रहा, कोर्ट बहुत जल्दी कर रहा है। देखिए ऐसे कंटिन्यूशन में हेयरिंग बहुत कम होती है, ठीक है। मैक्सिमम केसों में क्या होता है कि आज ये डेट पड़ी, उसकी नेक्स्ट डेट 1-2 महीने 3 महीने 4 बाद बढ़ती है। पर इस केस में क्या हो रहा है, कंटिन्यूशन में आज बढ़ गई, फिर नेक्स्ट अगली डेट में बढ़ गई, फिर नेक्स्ट उससे अगली डेट में बढ़ गई, ठीक है, उसके रिगार्डिंग। और साथ में ये एक न्यूज़पेपर को नोटिस दिया, दिव्य हिमाचल, ठीक है। देखिए एक्चुअली मैं आपको पहले भी कह रहा था कि स्ट्राइक करने से या फिर ये हो हल्ला करने से, ये कोर्ट के ऊपर एलिगेशन लगाने से कुछ नहीं होगा, ठीक है। अब सरकार और ना ही सरकार से कुछ होने वाला है, क्योंकि ये मैटर जो है अब हाई कोर्ट में पहुंच चुका है। तो ये हाई कोर्ट से ही डिसाइड होगा, जो भी फैसला होगा। सरकार इसमें कुछ नहीं कर सकती, ठीक है। और टिप्पणियाँ मत कीजिए। कुछ बच्चे कह रहे थे कि हम स्ट्राइक करेंगे, सीएम से मिलेंगे, हाई कोर्ट के बाहर धरना प्रदर्शन करेंगे, तो ऐसा बिल्कुल मत कीजिए। देखिए दिव्य हिमाचल न्यूज़पेपर ने ऐसा किया था, उन्होंने एक नोट छापा था उस दिन एक न्यूज़ छापी थी, आर्टिकल। उसमें उन्होंने कोर्ट की जो प्रोसीडिंग के ऊपर जो सवाल उठाए थे उन्होंने, ठीक है। तो कोर्ट की जजमेंट के ऊपर उन्होंने सवाल उठाया। तो देखिए हाई कोर्ट ने उनको नोटिस भेज दिया है कि कोर्ट ऑफ कंटेम्प्ट, ठीक है, यानी कि उन्होंने कोर्ट की अब जो है अवमानना की हुई है। तो उसके रिगार्डिंग अब उनको नोटिस भेजा, शो कॉज नोटिस भेजा हुआ है। तो इस तरह से आप कामों से बचना है। कुछ बच्चे कह रहे थे कि हम ऐसे ग्रुप बनाएंगे। और साथ ही एक रिक्वेस्ट है कि बहुत से बच्चे जो हैं उस लड़की को लेकर गंदे कमेंट्स कर रहे हैं, या कुछ सोशल मीडिया पे उसके रिगार्डिंग अब्यूज़ किया जा रहा है, या जिसने केस किया है। देखिए वो अकेले केस करने वाली नहीं है, ठीक है। देखिए इस केस में CWP नंबर देखिए बहुत सारे मर्ज हैं, एक अकेली वो ही नहीं है, इसमें बहुत सारे बच्चे हैं, ठीक है। और ये सभी का केस एक ही है, इनको सभी केस को मर्ज कर दिया है। वो लड़की का नाम मेन मर्ज सामने इसलिए आ रहा है क्योंकि उसके केस को मेन केस बना दिया है, उस केस में बाकी केस को क्लब कर दिए हैं। तो उसके देखिए उस केस उसके नाम से केस चल रहा है, उसके प्लस अदर भी हैं। तो ऐसा नहीं है कि वो अकेली लड़की है और आप सब उसको ब्लेम कर रहे हो, उसको लेके अब्यूज़ बोल रहे हो, उसके लिए गलत बातें। देखिए वो लीगली राइट है। कल को आपके अगेंस्ट आपको लगेगा कि हमारे साथ कोई अन्याय हो रहा है या कुछ ऐसा हो रहा है, तो आप भी कोर्ट जा सकते हो, ठीक है। वो उसका लीगल राइट है, वो जा सकती है, कोई बात नहीं। थोड़ा पेशेंस रखिए, आ जाएगा फैसला, घबराने वाली बात नहीं है, कोई ऐसी बड़ा इशू नहीं है। तो चलिए वीडियो को साथ एंड करते हैं, और जाके ये नोटिफिकेशन ज़रूर देख लीजिए। पोस्टपोन कर दी गई है टाइपिंग, हो सकता है अब आगे फिर से पोस्टपोन कर दी जाए, ठीक है। तो थैंक्स फॉर वाचिंग। चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना। जय हिंद, जय हिमाचल।